गाइस, हमारे घर की सेफ्टी के बारे में हम सब चिंता करते, तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ ऐसा एक स्मार्ट डोरबेल जिसकी मदद से आपके घर के बाहर कौन आया है आप उस व्यू को सीधा आपके फोन में आसानी से देख सकते हो। कोई सस्पिशियस आदमी अगर आपके घर पे घुसने की ट्राई करेगा तो ये स्मार्ट डोरबेल आपको एक अलर्ट नोटिफिकेशन भेज देगा, जिसकी मदद से अगर आप आपके घर पे भी नहीं हो तो आप डोरबेल में लगे माइक्रोफोन से उससे बात कर सकते हो और उसे डरा सकते हो। इसमें आपको एक 5 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है जिसकी मदद से आप क्लियरली सब देख सकते हो आपके फोन में कि आपके घर के बाहर कौन आया है। इसमें आपको एक नाइट विजन फीचर भी मिलता है जिसकी मदद से आप नाइट में भी क्लियर व्यू देख सकते हैं। यह डोरबेल IP68 रेटिंग के साथ आता है। आपको यह गैजेट कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। ऐसे ही अमेजिंग गैजेट्स की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।